की एक रील देखी थी जो कि आपकी कक्षा के दौरान थी और आप क्लासों में जब गाती हैं तो वो आवाज़ कुछ अलग ही प्रकार से गूंजती है और समर पग धरियो बेटी। बुंदेलखंड में इतने सुंदर सुंदर संस्कार गीत होते हैं, जैसे विवाह संस्कार में इतनी सुंदर अच्छी अच्छी अलग अलग रस्में होती हैं। सोने के सब दिन सोने की रात सोने हम उनको सुनना पसंद ना करें, क्योंकि ये कहीं ना कहीं समाज की ही गलती है कि लोग उनको मंच दे रहे हैं। तो हेलो भैया और राम राम नमस्कार, स्वागत है आप सभी को ज्ञान थोड़ा हटके में और हम आपके साथ संजय श्रीवास। भैया आज आप लोगों को मिलवावे खिलाने लाए हैं बुंदेलखंड की एक ऐसी स्वर कोकिला से जिन्हें आपने अक्सर सोशल मीडिया पे देखो हुई है किस प्रकार से गाते हुए नजर आते हैं। और कहूँ जाए अपने बुंदेलखंड की जो संस्कृति रात है जो लुप्त हो जा रही है, विलुप्त हो जा रही है, बुंदेली संस्कृति संगीत से जुड़ी हुई, वो इन्होंने निखारने की कोशिश करी है। और कही जाए कि इस प्रकार से कोशिश है इनकी कि आप बुंदेलखंड में इतनी लोकप्रिय होती जा रही हैं, अपने ते गीत गाए जाते हैं, कजरी गीत, बधाई गीत और जो शादियों में अपने जो बुंदेलखंड से जुड़े हुए जो भी जितने संगीत होते हैं पारंपरिक, उन सभी संगीत को बहुत ही अच्छे तरीके से संजोत हैं और लोगन के बीच में प्रस्तुत कराते हैं। तो आप लोगन को उन्हीं से मिलवाने वाले हैं। तो आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल ज्ञान थोड़ा हटके में दीदी जी। बहुत बहुत धन्यवाद भैया, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कि आपका आगमन हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद। तो दीदी जी आप थोड़ा अपना परिचय देंगी और हमारे दर्शकों को, और आप कहाँ से हैं प्रॉपर? भैया मेरा नाम अभिलाषा पटेल है और मैं यहाँ भी फ़िलहाल में तो निवास हमारा राजनगर में है, राजनगर तहसील, लेकिन हम लोग पाए के रहने वाले हैं, जो पाए गांव पड़ता है वहाँ से। अच्छा, तो आप प्रॉपर राजनगर से हो और आपकी पढ़ाई वगैरह कहाँ तक हुई है और कहाँ से आपने की है? जी, पहले मेरी स्कूलिंग है वो सरस्वती हाई स्कूल यहाँ राजनगर से ही हुई है। फिर इसके बाद ग्रेजुएशन नवीन महाविद्यालय राजनगर से, फिर इसके बाद हमने बीएड किया है छतरपुर से, और अभी वर्तमान में हमारा मास्टर्स चल रहा है संगीत से, फाइनल ईयर है महाराजा। अच्छा, और फिलहाल में अभी आपको देखते हैं सोशल मीडिया पे किस प्रकार से आप बुंदेलखंड की जो संस्कृति को, धरोहर को उजागर कर रही हैं। तो ये आपको कहाँ से आपकी ये शुरुआत हुई, कैसे ये सफ़र संगीत की यात्रा शुरू हुई आपकी? संगीत का सफ़र काफ़ी लंबा है और चलता आ रहा है, क्योंकि संगीत आजीवन है। तो छोटी सी कोशिश चल रही है, अभी भी प्रयास ही चल रहा है, पूर्ण रूप से तो नहीं हुआ है। संगीत की शुरुआत कक्षा 6वीं से हमने शुरू कर दी थी। इसके बाद इसका बहुत अच्छा एक रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिला, तो फिर इसको ही लेके आज काम कर रहे हैं। तो आपने हारमोनियम बजाना भी सीखा और साथ में इतने सुंदर सुंदर जब आप संगीत लाती हो बुंदेलखंडी, तो ये आपने कहाँ से सीखा और आपके गुरु कौन रहे हैं? जी, हमारे गुरु श्री शरद पटेल गुरुजी हैं, जो खजुराहो से हैं, लेकिन उनका विद्यालय यहाँ राजनगर में चलता है, तो उन्हीं से हमने बजाना सीखा है। आप कौन कौन से गीत गाती हैं जो अपने बुंदेलखंडी संस्कृति से जुड़ी हुई होती है, कल्चर से जुड़ा हुआ होता है, और कौन कौन से आपके जो संगीत रहते हैं जो लोगों को पसंद आते हैं? जी, अगर कहा जाए तो मुख्य रूप से मैं भजन ही गाते हैं, और इसके बाद हमारे यहाँ हमारे बुंदेलखंड में इतने सुंदर सुंदर संस्कार गीत होते हैं, जैसे विवाह संस्कार में इतनी सुंदर अच्छी अच्छी अलग अलग रस्में होती हैं, तो अलग अलग समय में अलग अलग गीत गाए जाते हैं। फिर बधाई गीत भी होते हैं जो जन्म अवसर के समय गाए जाते हैं। मुख्य रूप से कहा जाए तो भजन ही गाते हैं। अच्छा, तो कहा जाए तो आप अपनी संस्कृति से जुड़े हुए जितने भी संगीत होते हैं उन्हीं को लेकर आगे बढ़ी हैं। तो आपने जो दर्शक देख रहे हैं उनके लिए कोई ऐसा संगीत जो लोगों तक वो पहुँचे? जी, हमने जैसे कि देखा है कि जैसे हम अपने प्लेटफॉर्म पर वीडियोस डालते हैं, तो जब हम सबसे ज़्यादा चौपाइयाँ डालते हैं, रामचरितमानस की चौपाइयाँ गाते हैं और उसको अर्थ सहित हम डालते हैं, तो लोगों का वहाँ बहुत अच्छा रिस्पांस रहता है। लोग सुनते भी हैं और ढेर सारा अपना आशीर्वाद भी देते हैं कमेंट के रूप में। तो जो चौपाइयों से हमें अपना सबसे अच्छा रिज़ल्ट मिला है वो चौपाइयाँ थी। बाकी फिर भजन भी गाते हैं और कभी कभी अपने यहाँ के संस्कार गीत होते हैं जो बुंदेलखंड के, वो भी गा लेते हैं। तो इनमें से कोई भी जो आपकी फेवरेट हो, जो पसंदीदा हो और जो दर्शकों को भी पसंद आती हो, तो आप एक दो लाइन गुनगुनाएं और अपने दर्शकों को भी सुनाएं। जैसे कि हम बुंदेलखंड से हैं और हमारे बुंदेलखंड में विवाह के समय अलग अलग गीत गाए जाते हैं, तो हम बुंदेलखंड से ही शुरुआत करते हैं अपने बुंदेलखंडी से। और विवाह में जब चढ़ता है हमारे यहाँ, तब ये गीत गाया जाता है आपके समक्ष।
जब बेटी आती है चढ़ाई के लिए तब सब लोग क्या कहते हैं? समर समर पग धरियो बेटी राजन की, तुम आए चढ़ाए के काज। हाँ बेटी राजन की, समर समर पग धरियो बेटी राजन की, तुम आए चढ़ाए के काज। हाँ बेटी राजन की। तो दीदी, आपको हमने देखा है आपके सोशल मीडिया अकाउंट पर जिस तरह से आप गाती हुई नज़र आती हैं, और हमने आपकी एक रील देखी थी जो कि आपकी कक्षा के दौरान थी, और आप क्लासों में जब गाती हैं तो वो आवाज़ कुछ अलग ही प्रकार से गूंजती है और लोगों को इतनी पसंद आई है वो रील्स, और आपकी काफ़ी वायरल हुई थी। तो उस दौरान जो आपने गाना गाया था वो एक दो लाइन हो जाए उसकी भी। जी, उस समय भी हमने चौपाई ही गाई थी और लोगों को बहुत पसंद आई, लोगों ने उस पर भी ढेर सारा आशीर्वाद दिया, तो वो भी एक चौपाई ही थी हमारी। सीताराम चरण रति मोरे, सीताराम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़ाऊं अनुग्रह तोरे। सीताराम चरण रति मोरे, सीताराम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़ाऊं अनुग्रह तोरे। अच्छा, जो अब आप जो जिस प्रकार से गाती हो तो आपको देखकर लगता है जैसे कि आप आपके परिवार से ही जुड़ी हुई और ये संस्कृति आपके परिवार से जुड़ी हुई चली आ रही हुई, तो ऐसा कुछ है जो आप परिवार से ही सीखा हो, ऐसा लगता है देखने से? जी बिल्कुल, जो रामचरितमानस के प्रति और ईश्वर के प्रति अगर बोले लगाव, तो इसका मार्गदर्शन हमेशा से बचपन से ही पिताजी से मिला है। हमेशा से ही वो जब छोटे थे हम लोग तो वो रामचरितमानस हमेशा पढ़ते थे, तो हम लोगों को भी साथ में बिठाते थे और उन्होंने बचपन से ही रामचरितमानस पाठ पढ़ना सिखा दिया था, हम लोगों को करना सिखाया। तो प्रतिदिन आज भी जब हम लोग प्रतिदिन का नियम है कि जब हम लोग शाम के समय बैठते हैं तो पिताजी भी बैठते हैं और सारे जितने घर में बच्चे हैं तो सब लोग प्रतिदिन कम से कम 8 से 10 चौपाइयाँ सब लोग बैठ के और गाते हैं। और दीदी जी, आपने जब ये संगीत की शुरुआत की और आप अभी इतने बड़े स्तर तक पहुंची हो धीरे धीरे करके, तो अभी आपने और कहाँ कौन कौन से मंच किए हैं जो लाइव कॉन्सर्ट रहे हैं? जी अभी हम लोगों का लास्ट रहा है भोपाल दूरदर्शन में हम लोगों का टेलीकास्ट हुआ था प्रोग्राम, जो उन्होंने खुद ही इनवाइट किया था। और इसके बाद हम लोग के लगातार प्रोग्राम चले, खजुराहो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, वहाँ पे भी हम 2-3 सालों से अपनी प्रस्तुति लगातार दे चुके हैं। और हमारे खजुराहो में एक आदिवर्त म्यूज़ियम है जहाँ पर लोक संस्कृति जनजाति संग्रहालय द्वारा प्रस्तुतियाँ करवाई जाती हैं, तो वहाँ पर भी प्रस्तुति दे चुके हैं। तो जब आप इस संगीत के क्षेत्र से जुड़ी और आप कहा जाए तो आपको बचपन से ही इसका शौक़ था? हाँ, शौक़ था, फिर धीरे धीरे चीज़ें समझ में नहीं आती, लगा कि सीखना चाहिए। पिताजी से एक बार पूछा कि इसको सीखना है, उन्होंने कहा बिल्कुल सीखिए। और उस समय से आज तक पिताजी अपना पूरा 100% सपोर्ट कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। तो अच्छा, जैसे कि अभी लोगों का जो संगीत से जुड़ाव रहता है, ज़्यादातर लोगों का जुड़ाव देखने के लिए मिलता है, और जब आपको देखते हैं तो आपका जुड़ाव कुछ देखने के लिए मिलता है कि जैसे आपने बचपन से ही इसकी साधना की हो और इसको पाने की पूरी कोशिश की हो, और कहा जाए तो अभी आप उसी मुकाम पर पहुंच चुकी हैं और उस काम में लगी हुई हैं। तो अभी आपका क्या सपना है और अभी आपको आगे चल के और क्या-क्या जो अपने इस क्षेत्र में काम करना है?
जी बिल्कुल, संगीत को लेके ही काम करना है। अगर तैयारी भी चल रही है गवर्नमेंट जॉब की, बस इसी संगीत में लेके ही करेंगे। जो भी होगा संगीत में ही होगा। और हमारे जो बुंदेलखंड की का जो कल्चर है, इसको साफ स्वच्छ बनाने की आज के जो कलाकार हैं पूरी कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अगर समाज में कोई परिवर्तन चाहिए तो किसी एक के भरोसे नहीं होगा, उसका सभी को थोड़ा थोड़ा सहयोग करना पड़ेगा। और आज के जो हमारे कलाकार हैं, युवा कलाकार हैं, उसमें अपनी पूरा योगदान दे रहे हैं। तो मैं उन सभी कलाकारों को भी हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि हमारी लोक संस्कृति को ऐसे ही बनाए रहें, स्वच्छ और आगे बढ़ाते रहें। और मैं भी इसी में अपना योगदान दूंगी और बाकी संगीत चलता रहेगा। तो ऐसा कोई आपका रहा हो जिनसे आप इंस्पायर हुई हो, जो आपको जिन्हें आप देखती हूँ और उन्हें देखने के बाद लगता हो कि हम भी कुछ इसी प्रकार से आगे जाएंगे और अपने इस लोक संस्कृति को, अपने बुंदेलखंड की संस्कृति को आगे लेकर जाएंगे, तो ऐसा कोई आपका फेवरेट कहा जाए, पसंदीदा, जिससे आप इंस्पायर होती हूँ संगीत को लेकर? इंस्पायर के लिए अगर बोलें तो सबसे पहले मैं अपने पिताजी को ही कहूँगी, क्योंकि शुरुआत उन्होंने ही करवाई है। गुरुजी हैं जिन्होंने संगीत के क्षेत्र में आगे सपोर्ट किया, मार्गदर्शन दिया, और इंस्पायर पिताजी को ही मैं अपना मानूंगी। और अगर सुनना मैं किसी को पसंद करती हूँ तो हमारे पूज्य राजन जी महाराज हैं, जो राम कथा करते हैं, बड़ी रसमयी कथा करते हैं, और उनके जो भाव होते हैं तो उनसे मैं सीख लेती हूँ कि अब रामचरितमानस को कैसे रसमयी बनाना है, उसको कितने सुंदर तरीके से प्रस्तुत करना है। तो राजन जी महाराज हैं। और दूसरा अगर कहा जाए तो युग कवि हमारे डॉक्टर कुमार विश्वास जी हैं, वो भी बड़ी सुंदर राम कथा करते हैं, तो मैं उनको भी बहुत सुनना पसंद करती हूँ। तो एक आदि जो अपने बुंदेलखंड से जुड़ी हुई, अपने बुंदेलखंड में जो ज़्यादातर लोग पसंद करते हैं, और एक जो चलाव रहता है जिस संगीत को लेकर, बधाई गीत बोलते हैं जिसे, तो दो चार लाइनें अपने बधाई गीत को लेकर अपने हाँ, दर्शकों के। हमारे बुंदेलखंड में एक बड़ी प्रसिद्ध है और अधिकांश सभी माताओं को, सभी को आती है। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि सदाबहार हम कितना भी सुन लें वो वैसे ही रहते हैं। तो हमारे बुंदेलखंड की बड़ी प्रसिद्ध बधाई है। अरे आज दिन सोने को महाराज, आज दिन सोने को महाराज, सोने के सब दिन सोने की रात, सोने के सब दिन सोने की रात, सोने के कलश धराए महाराज, आज दिन सोने को महाराज। और दीदी जी, आपके परिवार में, घर में और कौन कौन है जो आपको इस संगीत को लेकर आपको सपोर्ट करता है और आगे बढ़ने की जो आपके अंदर लालसा है, जो आपके संगीत के क्षेत्र में जो आपकी जुड़ी हुई आकांक्षाएं हैं, उसमें मदद करता है? पूरा परिवार ही सहयोग कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है। जहाँ जिसकी ज़रूरत पड़ती है, पिताजी तो हर समय ही तैयार रहते हैं। इसके अलावा घर में सभी लोग हैं, माँ जी हैं, पिताजी हैं, भैया हैं, भाभी हैं। भैया लोगों का ऐसा रहता है कि जब पिताजी अगर पॉसिबल नहीं हो पाता जाना तो फिर भैया लोग साथ में जाते हैं। अच्छा, तो अभी आपकी उम्र क्या हो गई है? उम्र अभी 24 इयर्स कंप्लीट हो जाएंगे। कहा जाए कि अभी उम्र कुछ आपकी ज़्यादा नहीं है, और इस उम्र में आप अपनी जो संस्कृति धरोहर को लेकर आगे बढ़ रही हैं, तो इस क्षेत्र में आप जब आगे बढ़ रही हैं तो आपको लगता होगा कि इस क्षेत्र में और क्या क्या चीज़ें हैं जो हम अपने बुंदेलखंड की जो संस्कृति धरोहर है उसे आगे लेकर चल सकते हैं। और जो कहा जाए जो लोकगीत है अपने बुंदेलखंड का, तो लोकगीत को लोग अलग नज़रिए से देखते हैं कि लोकगीत कुछ और ही है, और जो कहा जाए कि लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ जो लोकगीत होता है वो अलग होता है। तो इनमें क्या डिफरेंस रहता है जो लोग अभी प्रस्तुत नहीं कर पाते अपने बुंदेलखंड के, और लोगों का माइंडसेट भी उसी नज़रिए से लोग देखते हैं कि आप लोकगीत गाते हैं, क्या है? तो उसके बारे में आपके कुछ विचार हैं? जी बिल्कुल, जैसे कि बोलते हैं एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, और हर चीज़ को लेकर के लोग सकारात्मक भी सोचते हैं और नकारात्मक भी सोचते हैं। मेरे साथ भी ये चीज़ होती है, और मैं शायद सबसे ज़्यादा इसी चीज़ से स्ट्रगल कर रही हूँ अपनी अभी लाइफ में, कि समाज में चीज़ जाती हैं कि अभिलाषा गाती हैं, तो लोगों में कई बार लोग समझ नहीं पाते कि गा क्या रही हैं अभिलाषा। तो लोगों का थोड़ा सा इसके लिए गलत डायरेक्शन जाता है। जब लोग लाइव सुनते हैं कि हम गा क्या रहे हैं, कितना स्वच्छ गा रहे हैं, केवल भजन गा रहे हैं, तब लोगों को चीज़ें समझ में आती हैं। तो आगे भी प्रयास है कि हमारे जो बुंदेलखंड का कल्चर है उसको हमें धीरे धीरे
स्वच्छ बनाने की कोशिश कर ही रहे हैं और बाकी आगे करते रहेंगे समाज में जितने लोग हैं। और कोशिश करें जैसे कि अगर जो लोग गलत गा रहे हैं तो हमारे समाज में भी इस का साथ देना चाहिए कि हम उनको सुनना पसंद ना करें, क्योंकि ये कहीं ना कहीं समाज की ही गलती है कि लोग उनको मंच दे रहे हैं। अगर हम उनको मंच देना बंद कर देंगे तो शायद वो गाना भी बंद कर देंगे और हम अपनी संस्कृति को बचा सकते हैं ऐसे। और दीदी जैसे कि अपने घर में कोई फंक्शन होता है और कोई प्रोग्राम रखा जाता है तो उसके लिए भी आपको जैसे कहीं आपको इनवाइट किया जाता हो या कहीं सुंदरकांड का पाठ होना हो या रामायण हो या भागवत हो या कोई भजन संध्या रखी हो तो उसके लिए भी आपको इनविटेशन मिलता है? जी बिल्कुल। जैसे रामचरित जो 24 घंटे का रामायण रामचरितमानस का पाठ होता है तो इसमें भी हम लोग अगर कोई इनवाइट करता है तो बिल्कुल जाते हैं। और हम लोग सब पूरी टीम वर्क काम करते हैं। हम लोगों की पूरी टीम है जो एक बोल सकते हैं कि टीम से ज़्यादा एक भाई बहन वाला जो सपोर्ट है वो रहता है। तो सारे म्यूजिशियन हम लोग रहते हैं। अभी भागवत का तो नहीं है, लेकिन हाँ अगर उस भागवत के समय में कोई भजन के लिए हम लोगों को इनवाइट करते हैं तो केवल हम लोगों का भजन संध्या का ही रहता है कि हम लोग भजन ही करते हैं। तो दीदी इस सीज़न में जो अभी अपन इंटरव्यू ले रहे हैं तो इस सीज़न में सावन भादों का महीना चल रहा है तो भादों में कहा जाए कि लोगों को कजरी गीत बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, तो आपने दर्शकों के लिए एक कजरी गीत भी हो जाए? बिल्कुल, कजरी गीत भी हो जाए। और जैसे कि आज बड़ा ही शुभ दिन है, गणेश चतुर्थी का दिन है, तो मैं वंदना के लिए भी आपके सामने 2 लाइनें गाना। बिल्कुल बिल्कुल। कि हरे राम रेम झेम बरसे पनिया झूले राधा रनिया ए हारी। कि हरे राम रेम झेम बरसे पनिया झूले राधा रनिया ए हारी। और जैसे आज गणेश चतुर्थी का पहला दिन है तो बस 2 लाइनें वंदना की हैं। शिव गौरा के लाडले गणेश, शिव गौरा के लाडले गणेश, आओ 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 अंगना पधारो शिव गणेश जी, आओ अंगना पधारो गणेश जी। शिव गौरा के, शिव गौरा के, शिव गौरा के लाडले गणेश जी, आओ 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 अंगना पधारो श्री गणेश जी, आओ अंगना पधारो श्री गणेश जी, आओ अंगना पधारो श्री गणेश जी। और दीदी जैसे कि मैंने नाम लिया बार बार आप लोगों को बताया कि सोशल मीडिया पे दीदी की रील्स वगैरह देखी और किस प्रकार से सोशल मीडिया पे इनके गाने नज़र आते हैं, संगीत जिस प्रकार से गाती हुई नज़र आती हैं, तो आपने सोशल मीडिया की कब शुरुआत की और सोशल मीडिया पे आपने किस प्रकार से गीतों को लाई लोगों तक पहुंचाने का काम किया? सोशल मीडिया पर 5-6 साल लगभग समय हो गया, लेकिन उस पर चीज़ें समझ में नहीं आ रही थी कि लोग सुनना क्या पसंद कर रहे हैं। कभी मतलब अलग अलग कंटेंट लोगों को देते थे। फिर एक दिन हम लोग मैं और मेरा भतीजा था, दोनों हम लोग रामचरितमानस की एक चौपाई गा रहे थे। तो हमने देखा कि उस पर मतलब के में व्यूज़ जा रहे हैं। फिर उसको हमने 2 दिन बाद देखा तो उसमें 1 मिलियन व्यूज़ हो गए थे। तो वहाँ से एक डायरेक्शन मिल गया था कि लोग क्या सुनना पसंद कर रहे हैं, चौपाइयाँ। तो फिर वहाँ से हमने चौपाइयाँ डालना शुरू कर दी और फिर रिस्पॉन्स अच्छा मिला। लंबा समय हुआ लेकिन
एक कहा जाए कि सोशल मीडिया पे आपने बहुत पहले शुरुआत कर दी थी, बट जब आप अपना संगीत को लेकर आई पर लोगों तक आप अपना संगीत पहुंचा तो रही थी, पर यह पता नहीं कर पा रही थी कि लोगों को क्या पसंद आ रहा है। और जब आपका वो संगीत जब उनके पास पहुंचा तो तब आपको वाकई में पता लगा कि लोगों को क्या पसंद आ रहा है और क्या वो हमसे सुनना चाहते हैं। हाँ, इसमें फिर हमारा टाइम भी बच जाता है कि अब हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि हमें अब क्या गाना है क्या नहीं। अब हमारे पास एक कंटेंट रहता है कि अब हमें इसको तैयार करके और ये लोगों तक पहुंचाना है। और दीदी, लास्ट में जो अपने दर्शक देख रहे हैं जो संगीत से जुड़े हुए हैं और संगीत कहा जाए जो उनके मन प्रेम भाव और कहा जाए अंदर समाया हुआ है और वो भी अपने संगीत को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और अभी सीख रहे हैं, तो उनके लिए कोई मैसेज हो आपका, कोई संदेश हो जो उन तक पहुंच सके। जी, आज के समय में थोड़ा-सा लोगों में पेशेंस नहीं है और संगीत को लेकर के उन्हें लगता है कि हम कितने दिन में सीख जाएँगे, 1 महीने, 6 महीने। तो बस उनसे यही कहना है कि संगीत साधना है और जीवन पर्यंत चलेगा। तो आप सीखते रहिए, पेशेंस रखिए। बाकी संगीत ऐसी कला है कि वो आपको बहुत सुकून देगी। तो सबसे बड़ा जो संगीत का नियम है वो धैर्य है। आप धैर्य रखिए, रियाज़ करिए, साधना करिए, बस। तो बिल्कुल जैसे दीदी ने कहा है कि आप अपने जिस काम को लेकर संगीत के क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो बिल्कुल उसको लेकर आप लगे रहिए। और कहा जाए जैसे दीदी ने बात की है कि धैर्य की, तो धैर्य होना बहुत ही ज़रूरी है। और उसी धैर्य के दौरान ही जब आपको सफलता हाथ लगती है और जब वो निखर के आती है तो उसकी पहचान कुछ अलग ही होती है। तो बिल्कुल आप अपने इस क्षेत्र में जिस क्षेत्र में जुड़े हैं तो उस क्षेत्र में मेहनत करते रहिएगा, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और दीदी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमारे लिए इतना कीमती समय निकाला हमारे दर्शकों के लिए। तो भैया राव, आप लोगों को इसी प्रकार से अपने बुंदेलखंड की जो गायक हैं और गायिका हैं और जो अपने बुंदेलखंड का नाम रोशन कर रहे हैं और बुंदेलखंड को गौरवान्वित कर रहे हैं, तो ऐसे ही कलाकारन से आपको मिलवा उतराते हैं। मिलते हैं इसी प्रकार के इंटरव्यू के संगे। तब तक के लाने जय हिंद, जय भारत, जय बुंदेलखंड।